Hi, welcome to my channel Explore with Roaming Family. If you like the video, then please like, share and subscribe my channel. Good morning friends. अभी तो हम पैंगोंग से निकल के ले के तरफ चलना शुरू कर दिए और रास्ते में हम क्रॉस करेंगे द माइटी चांगला पास। कल रात पैंगोंग में बहुत ज़्यादा बारिश हुआ और हमें पता चला कि चांगला में भी बर्फबारी यानी स्नोफॉल हुए हैं। तो हमें सुबह ना निकल के सब एडवाइस किए सुबह सुबह ना निकले, क्योंकि स्नोई रोड पे टायर को स्कीड होने का काफ़ी चांसेस रहते हैं। मॉर्निंग में कुछ व्हीकल पास होने के बाद स्नोई रोड चलने के लिए थोड़ा सा सेफ रहते हैं, इसलिए हम 10 बजे पैंगोंग से निकले ले के लिए। डिस्टेंस है 150 किलोमीटर। बट पता है आज हम क्रॉस करेंगे डेडलीस्ट वे। तो चलिए देखते हैं रास्ते में क्या क्या सरप्राइजेस हमारे लिए इंतज़ार कर रहे हैं। अभी हम क्रॉस कर रहे हैं फ्रोजन लेक। पूरी एरिया स्नो से ढके हुए है। 2 दिन से यहाँ पे काफ़ी बर्फबारी हो रहा है। शुरू हो गया ऑफ रोडिंग। मैं ना इस वाली वीडियो में कुछ रॉ क्लिपिंग रखी हुई, क्योंकि इससे आप लोगों को खतरनाक रास्ते के इंटेंसिटी पता चलेगा। द होल एरिया ऑफ चांगला इज मेड अप ऑफ लूज सॉइल। Changla Pass is the 3rd highest motorable pass in the world. इसका altitude है 17,688 फीट। एडवेंचर का भी कुछ लिमिट होते हैं। सामने वाले कार को देखिए, वाओ, शुरू हो गए स्नोफॉल। गाड़ी के अंदर भी स्नो आना शुरू हो गए। जब स्नोफॉल का मज़ा सब लोग मज़ा ले रहे हैं। एज सच रोड बोल के यहाँ पे कुछ है नहीं। वेरी स्टीप, नैरो विथ फुल ऑफ पॉटहोल्स एंड साथ में स्लिपरी पैचेस से हम आगे की तरफ चल रहे हैं। अवलंच प्रोन एरिया स्टार्ट्स। इस टाइप का बोर्ड हमें रास्ते पे कहीं जगह दिखने के लिए मिला। रास्ते का हाल देखिए। कार के अंदर टेम्परेचर शो कर रहा है -2 डिग्री सेल्सियस। रास्ते से स्नो को हटाने के लिए स्नो रिमूवल व्हीकल भी खड़े हैं, क्योंकि इस एरिया में हमेशा ही स्नोफॉल होते रहते हैं। बर्फ का खंजर, बर्फ का वॉल। इतनी फ्रीजिंग टेम्परेचर में बाइकर्स का हाल तो पूछो ही मत। ये बर्फ का वॉल चारों तरफ, इस टाइप का एक्सपीरियंस मेरा तो पहली बार ही हो रहा है। अभी हम आ पहुँचे जन्नत में। चारों तरफ बहुत सुंदर नज़ारा। यहाँ पे भी अवलंच प्रोन एरिया का बोर्ड हमें दिख गए। इतनी सुंदर नज़ारा देखते रहो और भयंकर रोड से आगे की तरफ बढ़ते रहो चांगला मेन पॉइंट की तरफ। हम बस पहुंचने वाले हैं।
world highest research station by DRDO. At last we are reaching चांगला पास. ये है चांगला बाबा स्थल. इस चांगला पास में पहुंच के मेरा बेटी और मेरे पापा का आंखों में तो आंसू आ गए, क्योंकि इतनी खराब रोड, साथ में स्नोफॉल. मन ही मन में ना हम सब बहुत डरे हुए थे. हैट्स ऑफ टू माई हावी, जिन्होंने कार चला के इतना दूर एडवेंचर कराए हम सब लोगों को. यहाँ पे दूर हमें एक रेस्टोरेंट टी पॉइंट दिखने के लिए मिला, जिसके सामने काफ़ी सारे कार खड़े हुए हैं और एक मेडिकल असिस्टेंट्स बूथ भी हमें दिखे. फुल चांगला एरिया इज मेंटेन्ड बाय इंडियन आर्मी. इस एरिया पे आप 20 मिनट से ज़्यादा रुक नहीं पाओगे, क्योंकि 17,688 फीट हाइट में ऑक्सीजन का कमी बहुत ज़्यादा महसूस होते हैं. खारदुंगला जो कि सेकेंड हाईएस्ट पास है, उससे भी ज़्यादा डेडलीस्ट है ये चांगला पास. मेरी बेटी को भी कार के अंदर ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी हुई थी, बट शी मैनेज्ड वेल. यहाँ पे सारे देश का सारे जगह से, जैसे केरल, मणिपुर, हैदराबाद, सब गुजरात, सबसे टूरिस्ट आए हुए हैं. एनीवे, चांगला बाबा को बाय बाय करके हम आगे की तरफ चलना शुरू कर दिए. पता है, यहाँ पे जब हम टी पॉइंट में चाय ले रहे थे, तब हैदराबाद से आए हुए एक बाइकर भैया का तबीयत अचानक बिगड़ने लगी. हमारे साथ ऑक्सीजन कैन था, हम उनको दे दिए, और हमारे साथ कैम्फर पोटली भी था, जिनको इनहेल करके उन्हें काफ़ी रिलीफ मिले. ये सब आप जब आएंगे ना, ज़रूर ये सब लेके आ जाइए, ऑक्सीजन कैन एंड कैम्फर पोटली. एज यूजुअल खतरनाक रोड से हम आगे बढ़ रहे हैं. नज़र हटी और दुर्घटना घटी. ये सिचुएशन पूरे रास्ते में ही है. हम कारू के तरफ पहुंच रहे हैं. एट लास्ट कारू में आके हमें थोड़ा सा स्मूथ रोड मिला. चांगला के लिए रास्ते इस टाइप का. एक बात तो मतलब मैं बताना चाहती हूँ, आज जो रास्ता हम क्रॉस करके आए ना, पूरा लद्दाख रीजन में हमें इस टाइप का रास्ता कहीं पे नहीं मिला था. हम हेमिस गोम्पास क्रॉस करके आगे लेके तरफ चल रहे हैं. ले मार्केट में थोड़ा सा टाइम पास करके हम निकल जाएंगे. आज भी हम गेस्ट हाउस जो पहले हम रुके थे, शेक्सपो हाउस में रुकेंगे. उसका लिंक आपको उसका लिंक ऊपर ही है. सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए. नेक्स्ट एपिसोड में ले मनाली हाईवे से हम आपको जिस्पा ले पहुंचेंगे. तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड विद अस.